अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आसिफ। आप देख रहे हैं यूनिवर्सल आइडियाज़। आज हम एक ऐसे बिज़नेस के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि अभी अभी नया समझ लें कि मार्केट में आया है। और घरेलू बेस जो ख़वातीन हैं वो आराम से बहुत कम सरमाया लगाकर इसको बेहतर तरीके से कर सकती हैं और प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस सिलसिले में मैंने एक वीडियो तैयार की है, पहले आप उसको देख लें, तो फिर इंशाल्लाह बाद में इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। थैंक यू। एक्सप्लोजन बॉक्स इसे बोलते हैं, सरप्राइज़ बॉक्स भी इसे बोलते हैं। ये मुख्तलिफ मौके पे यूज़ होता है। बर्थडे पार्टीज़ में किसी को गिफ्ट करना है, मैरिज पार्टी में। इसमें आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं, जैसे हार्ट है। ये हार्ट के ऊपर हम पिक्चर्स लगा सकते हैं जो अपने प्यारे दोस्तों की, ये पेरेंट्स को भी हम गिफ्ट कर सकते हैं उनकी पिक्चर्स लगा के। ये जो आप अभी ओपन किया जा रहा है, इसमें हम पिक्चर वगैरह लगा सकते हैं, चॉकलेट लगा सकते हैं, टॉफ़ीज़ लगा सकते हैं। दोस्तों ये एग्ज़ाम्पल के लिए बनाया है, बहुत शॉर्ट टाइम में। ये तकरीबन इस 1 घंटे में तैयार हुआ है और तकरीबन 120 रुपये जो है वो इस पे इसकी कास्ट आई है। और आसानी से 700 रुपये 800 रुपये में ये जो है वो फ़रोख्त हो सकता है। इसकी मैं आपको एग्ज़ाम्पल भी दे दूँगा। अभी मैं आपसे शेयर करूँगा कि दराज पीके पे और इसके अलावा अमेज़ॉन पे, अली एक्सप्रेस पे इसको सेल किया जा सकता है। तो इसके मतलब यूट्यूब पे भी बहुत सा मटेरियल अवेलेबल है, ये कैसे बनाया जा सकता है और इसको मार्केट कैसे किया जा सकता है। बस दोस्तों, आपके पास ज़्यादा टेंशन नहीं है कि आपके पास सरमाया ज़्यादा होना चाहिए। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डेली 1,000 रुपया आप कमा सकते हैं, यानी महीने का 30,000 रुपया आराम से घर में बैठे हुए ख़वातीन भी, और वो हमारे दोस्त जो जिनके पास पार्ट टाइम में थोड़ा बहुत यानी काम करने का एक जज्बा है, या जिनका जहन जो है वो क्रिएटिव माइंड है, वो कुछ नया करना चाहते हैं, तो उनके लिए इसमें बड़े जो है ना वो मौके मौजूद हैं। इसका मटेरियल जैसे मैंने आपको बताया कि स्टेशनरी की शॉप से मिल सकता है, और गिफ्ट शॉप जो होती हैं वहाँ से भी मिल सकता है। और ये तो होगी रॉ मटेरियल की बात। अब अगर हम देखें कि इसकी जो सेल के लिए जगह कौन कौन सी है, एक तो दराज के ऊपर आप ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। ये मैं आपको अभी दिखा भी रहा हूँ, इस पे अच्छे खासे इसके रेट्स भी हैं और मार्जिन अच्छा खासा है। इसके अलावा अमेज़ॉन पे भी कर सकते हैं। ये अली एक्सप्रेस का जो पेज आपको नज़र आ रहा है, इस पे भी अच्छे खासे रेट हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने एरिया में गिफ्ट शॉप्स जो हैं उनके पे भी आप सैंपल इसका रख सकते हैं। और दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल बटन भी दबा दें, ताकि नई आने वाली वीडियो जो है सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और इसके अलावा हो सकता है कि ऐसे किसी हमारे दोस्त के ये वीडियो काम आ जाए जो ये बिज़नेस करना चाहे। आप ये वीडियो शेयर भी कर दें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।